हेलो नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल दिल्ली मुकेश के व्लॉग्स। फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ एक मिनी ट्राईपॉड का, जो काफ़ी लाइट वेट है और मुझे काफ़ी चीप और सस्ते रेट में मिला है। और क्या प्राइसिंग है इसकी और इसके साथ साथ क्या क्या इक्विपमेंट्स आए हैं मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले हम करते हैं अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स, ये वो पैकेट है जो मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। इसको हम यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये है फ्रेंड्स हमारा मिनी ट्राईपॉड। इसको हम इस तरह से ओपन कर लेते हैं और आप ये देख सकते हैं, इसके ब्रांड का नाम दिया हुआ है इनोरेल और काफ़ी हैवी है। ये काफ़ी हैवी है और ये 2.5 kg तक का वेट जो है ये झेल सकता है। और इसकी ग्रिपिंग भी जो है बहुत ही अच्छी और स्मूथ दी हुई है, जैसा कि आप देख रहे हैं वीडियो में। और यहाँ पे आप अपना मोबाइल या फिर DSLR, गोप्रो, आप कुछ भी जो है अटैच कर सकते हैं। वैसे मैंने जो ये मंगाया है ये गोप्रो के लिए मंगाया है। मुझे अपने गोप्रो में इसको यूज़ करना है स्टैंड के लिए। और इसके साथ जो है मुझे मिला है इसी बॉक्स और इसी प्राइस में एक ये एक मोबाइल का केस है, मोबाइल होल्डर। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है ये भी, और आप देख सकते हो, आपको दिखाई भी दे रहा होगा। और इसका वेट भी जो है काफ़ी है इसमें। और ये मुझे पड़ा है अमेज़ोन से। इसको आप ओपन करेंगे, आप अपना कोई सा भी फ़ोन है आपके पास वो सब आप इस होल्डर में लगा सकते हैं। आप देख रहे हैं कहाँ तक ओपन हो रहा है ये देखिए, ये इतना ओपन रहेगा। इसमें आप एक इसमें आप टैबलेट भी चाहे तो लगा सकते हैं, क्योंकि इसका साइज़ अप्रोक्स मेरे ख्याल से 4-4.5 इंच का हो जाता है। और ये तो था हॉरिजॉन्टल में, और इसको अभी तो ये है लैंडस्केप में। और इसको आप पीछे से स्क्रू, अगर आप इसको थोड़ा सा लूज़ करेंगे तो इसको आप वर्टिकली भी, पोर्ट्रेट में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और आपको कोई भी एंगल चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस इसको आपको इसमें लगाना है इस तरह से। आपको इसको इसमें लगाना है इस तरह से, और आप अपना फ़ोन इसमें लगाएंगे। फ़ोन इसमें लगा के आप इसको थोड़ा सा पीछे से लूज़ कीजिए। आप अपने फ़ोन को इस तरह से लैंडस्केप में भी कर लेंगे और इस तरह से आप उसको पोर्ट्रेट में भी कर सकते हैं। बिल्कुल अच्छा, बहुत ही अच्छा है ये। आप 559 में एक ये मिनी ट्राईपॉड और एक ये मोबाइल केस इसके साथ में मिल जाता है। तो अगर मुझे अपने फ़ोन से ब्लॉगिंग करना होगा तो मैं इसको यूज़ कर लूँगा, जो मुझे इसके साथ फ्री में मिला है। और बाकी तो मैंने इसको लिया है अपने
गोप्रो के लिए मुझे गोप्रो शूट करना होगा, तो मैं इसमें गोप्रो का माउंट डाल के और गोप्रो के साथ इसमें वीडियो बनाऊंगा। तो आगे आने वाली वीडियो और भी मस्त मस्त और इंटरेस्टिंग होंगी। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। ये देखिए, इसकी ग्रिप भी जो है बहुत ही अच्छी है, ये देख सकते हैं आप। इसमें इसका लॉक जो दिया हुआ है, इस लॉक को आप प्रेस करेंगे तो इसको आप मूव कर सकते हैं कहीं पे भी। इसको मैं वापस यहीं पे कर देता हूँ। लॉक छोड़ने के बाद ये कहीं पे भी मूव नहीं होगा, ये बिल्कुल फिक्स रहेगा। मुझे इसकी ग्रिपिंग काफ़ी पसंद आई है। और बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो ये मुझे अमेज़ॉन से मिला है 559 रुपीज़ में, विथ मोबाइल केस, विथ ये मोबाइल केस मुझे मिला है। और सेम अगर मैं इस मिनी ट्राइपॉड के बारे में बात करूँ तो ये बिल्कुल इस टाइप का ही, अगर आप मैनफोटो का लेंगे या यूएनजी का लेंगे तो आपको करीब करीब 1300 रुपये के आसपास में मिलेगा। बट ये जो है काफ़ी सस्ता और चीप है। तो आप चाहो तो इसको बाय कर सकते हो। मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये जस्ट एक अनबॉक्सिंग है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद। और ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ बोल रहा हूँ, ये मैं आपको बिल का स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, ये आप देख सकते हो।